हेलो दोस्तों, मैं फिर से एक बच्चों के लिए ही पावरफुल सिरप लेकर आया हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें और जुड़े रहिए वीडियो के एंड तक। इस वीडियो में मैं बच्चों के लिए सर्दी जुखाम और ताकत की भी कुछ प्रोडक्ट लेकर आया हूँ। जुड़े रहिए वीडियो के एंड तक। यदि आपके बच्चे को सर्दी जुखाम खांसी इत्यादि साथ में बुखार भी लग जाता है तो आप अस्थाखंड पी और डोलो ड्रॉप का सेवन डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं। और साथ में ही यदि उसे ज़्यादा जकड़न हुई हो तो आप बच्चे को तुरंत डॉक्टर की सलाह लें और तुरंत उसे सिरप का डोज दें। यदि आपका बच्चा 6 महीने से नीचे है तो आप डोलो ड्रॉप और अस्थाखंड पी सिरप का सेवन बच्चे को दिन में 3 बार ज़रूर दें। साथ में यदि आपका बच्चा दुबला पतला या कमज़ोर हो गया हो तो आप यदि बच्चे को सर्दी जुखाम जब ठीक हो जा रही तो आप उसके बाद में मल्टीविटामिन मिनरल्स यानी मुलमिन सिरप का भी सेवन करा सकते हैं। यदि बच्चे की और भी कोई दिक्कत जैसे कि हाथ पैर बहुत ज़्यादा दुबले पतले इत्यादि बहुत सी दिक्कतें आ जाती हैं, जो बच्चे का भी पेट नहीं सही रहता, कब्ज बन जाती, तो आप मल्टीविटामिन मिनरल्स ड्रॉप का सेवन सुबह शाम डॉक्टर की सलाह से 3 बूंद सुबह 3 बूंद शाम को ले सकते हैं। साथ में जब तक आपके बच्चे को सर्दी जुखाम लगा है तब तक आप लोग कोई भी ताकत की चीज़ों का सेवन बच्चों के लिए नहीं करा सकते। यदि आप लोग ताकत की चीज़ों का सेवन कराएंगे तो जो अस्थाखंड पी डोलो ड्रॉप जो भी है ये काम नहीं करेगी, क्योंकि और उसको सर्दी खांसी बढ़ा सकती है। यदि आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की कोई भी वीडियो आप लोगों से मिस ना हो। और साथ में कमेंट लिखना भी ना भूलें। यदि आपको किसी चीज़ की भी समस्या है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या लिख सकते हैं और आपकी कमेंट बॉक्स के ही ज़रिए आप लोगों को उसका सलूशन बताया जाएगा। यदि आप मेरे चैनल पर नए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और साथ ही जुड़े रहिए वीडियो के एंड तक, ताकि मेरे चैनल की कोई भी वीडियो आप लोगों को मिस ना हो और ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। थैंक यू, धन्यवाद।